वेलकम टू डिजिलाइट। हेलो दोस्तों, इस चैनल में आप सबको स्वागत है। मैं आज आपको इंडक्शन रिपेयरिंग के बारे में थोड़ा जो टिप्स बता रहा हूँ, एक बिल्कुल आसान तरीके से। इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। इंडक्शन रिपेयरिंग करने का आपको पूरा के पूरा टिप्स आपको मालूम हो जाएगा। हाँ दोस्तों, अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को लाइक शेयर भी कर दे ताकि अपने दोस्तों को भी पता चल जाए। तो चलते हैं दोस्तों, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूँ। प्लीज़ वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। पहले दोस्तों देखिए, एक जो इंडक्शन है, इंडक्शन जब हम खोलते हैं, खोलने के बाद देख रहे हैं कि आपको भी देखिए जो कॉइल है जिसमें हीट होता है, ये जो जला हुआ है। तो फिर इसको डिस्कनेक्ट करके आपको स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ। पहले इसको डिस्कनेक्ट कर दे। जो दोनों वायर हैं, ये दोनों वायर को खोल के ये कॉइल निकाल ले। ये दोस्तों आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसको चेंज कर देने से आपको ये इंडक्शन ठीक हो जाएगा। हाँ दोस्तों, फिर एक मरतबा चेक कर लेना कि अगर कोई पार्ट्स वगैरह कुछ ख़राब है या। ये देखिए दोस्तों, ये जो सेंसर है, ये जब जल जाता है तो एक काला टाइप का हो जाता है। अभी जला हुआ नहीं है तो इसमें पीला रंग का भी आ रहा है। तो फिर इसको सर्किट बोर्ड, इसको आपको दिखा रहा हूँ। अब जो इंडक्शन के सर्किट बोर्ड आप कैसे चेक करें, कौन सा चीज़ ख़राब है, ये आपको कैसे पता चले। एक सेंसर देखिए, ये अच्छा है। कभी कुछ इंडक्शन में जो सेंसर दो आते हैं, ये देखिए कीपैड बोर्ड में कभी कभी तो मैल कुचल लगने से वो ख़राब हो जाता है। तो देखिए, मैंने नया कॉइल इसमें कनेक्शन कर लिया। अब कनेक्शन करने के बाद मैं इसको चेक कर रहा हूँ कि ठीक ठाक से चल रहा है या नहीं। सीरीज लाइन में पहले दे। सीरीज लाइन डायरेक्ट ना दे। सीरीज लाइन में देने से थोड़ा बल्ब में बिल्कुल थोड़ा सा एक लाइट जलेगा। देखिए, ये E0 आ रहा है और यह जो सीरीज लाइन की तरफ देखिए, ये जो थोड़ा बल्ब जल रहा है, यानी ये बोर्ड में कुछ शॉर्ट वगैरह कुछ नहीं है। अभी डायरेक्ट लाइन में दे रहा हूँ। थोड़ा पानी डाल के दे रहा हूँ, हीट हो रहा है या नहीं। तो दोस्तों देखिए, ये जो इंडक्शन अभी बिल्कुल ठीक ठाक से चल रहा है। जब भी देखिए ये लाइट ऐसा होगा, जब आपको ऐसा होगा जो सीरीज लाइन में देकर, तो आपको ये पता चल जाएगा कि इंडक्शन अभी ठीक ठाक से है, कोई गड़बड़ की बात नहीं है। तो देखिए, मैंने इंडक्शन चालू कर दिया। थोड़ा वाट, चलो डायरेक्ट लाइन में देखा है। डायरेक्ट लाइन में, अभी डायरेक्ट लाइन में दे दिया। अब इसको ऑन कर रहा हूँ। अब इंडक्शन को देखिए
12, चलो 300 वाट में हम दे रहा हूँ। देखिए पानी गर्म हो रहा है या नहीं। देखिए जो पानी में थोड़ा जो यार उब रहा है, यानी इसमें पानी गर्म हो रहा है। और थोड़ा भी वेट कर लीजिए। तो दोस्तों इस तरह आप इंडक्शन घर में ही बिल्कुल आसान तरीके से, बिल्कुल आसानी से आप रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों और एक मर्तबा अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और लाइक शेयर भी करें, और जो सब्सक्राइब करने के बाद जो एक बेल बटन आएगा उसको भी दबा दें, ताकि इस तरह के आइंदा नया नया नोटिफिकेशन आपको खुद ब खुद मिलता रहे। तो चलते हैं दोस्तों, फिर मिलेंगे आइंदा इस तरह के कोई नया टिप्स लेके। आप सबके दिन अच्छा रहे। चलते हैं। वेलकम टू डिजी लाइट। थैंक यू फॉर वॉचिंग।